हाँ, हम ठीक हो गए हैं, उनको बहुत आराम है पहले से। क्या दिक्कत हो रहा है आपको? जी सर, यहाँ से शोल्डर से मेरा पूरा हाथ दर्द होता है। अच्छा, कब से हो रहा है आपको? ये 4-5 साल पहले हुआ था, फिर हम्म। दवा चला था 6 महीने तक, उसके बाद खत्म हो गया था। फिर 15 दिन से उभर गया अच्छा, है ये। कहाँ से आए हैं? बढ़लगंज से। बढ़लगंज से। जी। तो कुछ दवा नहीं लेती हैं इसके लिए आप? पेन किलर लेते थे, दर्द खत्म होता था, झुनझुनाहट रहती थी। अच्छा, आज मेरे यहाँ दूसरा ट्रीटमेंट, दूसरा दिन जी है, हाँ, तो कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा है, ठीक अच्छा। है, आराम में है। अच्छा, ठीक है, आपका ट्रीटमेंट करते हैं फिर। चलिए लेटिए। ऐसे पेट के बगल लेटिए। हाथ पीछे। किस वाले हाथ में था? नहीं, इस वाले में। ये गर्दन में नस दबने की वजह से समस्या होती है। बिल्कुल बॉडी को लूज रखेंगे ना। एक लंबी सांस लेंगे, छोड़िए। आप गर्दन टाइट नहीं करेंगे, लूज रखेंगे। गर्दन लूज। एक सांस लेंगे, छोड़िए। एक और सांस, छोड़िए। नीचे आ जाइए। ऐसे इसको लॉक कर लेंगे। कमर बिल्कुल लूज रखेंगे ना। एक लंबी सांस, छोड़िए। एक लंबी सांस लेंगे, छोड़िए। बस ऊपर से चलिए। थोड़ा सा बस। बिल्कुल पैर लूज रखेंगे, पैर लूज। लूज रखिए, लूज लूज लूज। ऐसे थोड़ा सा ऊपर आएंगे, थोड़ा सा। आप मेरे हाथ पे पूरा छोड़ दीजिए, अपना गर्दन छोड़ दीजिए, टाइट ना करिए। बिल्कुल ढीला। एक सांस लेंगे लंबी, छोड़िए।
एक और लंबी सांस छोड़िए। लूज लूज लूज। बैठ, करवट लेके आप बैठ, करवट लेके आप। इधर बैठ। ऐसे बैठ जाइए, सर इधर। लूज रखेंगे, ठीक है। लूज, ठीक है। खड़ा हो जाएगा, थोड़ा खड़ा होइए, ऐसे खड़ा, ऐसे हाथ पकड़, इसको थोड़ा ढीला रखिए, मेरे हाथ पे रखिए। हाँ, ठीक है। थोड़ा सा वॉक करिए, चलिए। अभी देखिए कैसा लग रहा है आपको? सही लगे। ठीक है, बस रहने दीजिए। आ जाइए, इधर आइए। अभी जो ट्रीटमेंट हुआ है इससे मतलब कैसा फील हो रहा है? बहुत आराम है। आराम लग रहा है? और कुछ कुछ कहना चाहेंगी यूट्यूब पे? मतलब आप ठीक हुए हैं तो और कुछ मतलब बताना चाहेंगी, मतलब हम ठीक हुए हैं जब? जी हाँ, हम ठीक हो गए हैं, हमको बहुत आराम है पहले से, अच्छा बहुत बेहतर है। अच्छा। ये जो वीडियो बन रहा है आपका, इसको यूट्यूब पे अपलोड कर दिया जाए? जी इससे आपको कोई दिक्कत नहीं ना है? नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है।